बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं एक छोटा सा पोल्ट्री फार्म जिससे आप लाखों रुपए का मुनाफा कमा सकते हैं। छोटा सा पोल्ट्री फार्म बनाएं। जैसा कि आप ये जाली देख रहे हैं, ये जाली जो है तकरीबन अंदर इसका 6 फीट है और अगर इसकी लंबाई की तरफ देखा जाए तो ये 6 फीट है। 6 बाई 6 की जाली है और इस तरह अगर देखा जाए इसकी लंबाई को, ये तकरीबन 10 फीट की है। 10 फीट की इस जाली में आप 2 पोर्शन बना सकते हैं, इसके ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड। दोनों साइडों में आप अलग-अलग चूज़े जो है यहाँ पर खड़े कर सकते हैं। आपको बआसानी ये चूज़े 30 से 25 रुपए में फ़ी चूज़ा जो है आसानी से मिल जाता है। आप चूज़े ख़रीदें, चूज़े ख़रीदने के बाद आप एक ऐसी जाली बनाएं। उस जाली के अंदर आप जो है नीचे गत्ता या कोई ऐसी नरम चीज़ रखें जहाँ पर चूज़े अपनी खुराक खा सकें और उनकी चोंच जो है जब वो दाना खाते हैं तो उनकी चोंच ख़राब ना हो। तो इनका जो मेन इनको पालने का जो तरीका है वो ये है कि आपने दिन में सिर्फ 2 मरतबा इनको खुराक देनी है और 2 मरतबा पानी पिलाना है। उसके बाद आप दुनिया का कोई काम करें, आप कहीं भी चले जाएं, आपको कोई भी मसला नहीं होगा। ये चूज़े बआसानी पल जाएंगे। तो सुबह के टाइम आपने जो खुराक डालनी है वो बाजरा डालना है, ठीक है। जब ये चूज़े छोटे होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं ये 15 दिन के चूज़े हैं, सिर्फ 15 दिन ही हुए हैं इनको अंडों से निकले हुए। तो इनकी खुराक जो है अभी बाजरा है। सुबह 8 बजे आपने इनको बाजरा डालना है। फिर आपने इनको पानी रखना है, पानी पिलाना है। पानी पिलाने के बाद आपने जो भी बर्तन पानी वाला इसके अंदर रखना है वो फ़ौरन आपने पानी पिलाने के बाद उठा लेना है। ऐसा नहीं करना कि पूरा दिन आप इसके अंदर पानी रख दें, तो इससे जो है सारा दिन चूज़े पानी पीते रहेंगे और ये मर जाएंगे, ठीक है। फिर आपने शाम के वक्त तकरीबन 6 बजे, सुबह 8 बजे और शाम के 6 बजे दोबारा आपने यही चीज़ इस्तेमाल करनी है, ठीक है। आपने वही बाजरा डालना है। बाजरा डालने के बाद फिर आपने पानी रखना है। शाम को जो आपने पानी इनको रखना है वो आपने मीठा पानी रखना है ताकि इनके अंदर जो है गर्मी पैदा हो और जो खुराक ये खाते हैं वो खुराक जो है इनकी हज़म होती रहे, ठीक है ना। जैसे कि इंसान को जुलाब लगते हैं तो ऐसे ही इनको भी जुलाब लगते हैं, खुराक इनकी जो है बाहर निकलती रहती है, इनको कब्ज़ नहीं होती। अगर इन चूज़ों को इस वक्त ऐसी सूरत में जैसे इनकी उम्र अभी 15 दिन है या 20 दिन है, 25 दिन है, अगर इनको कब्ज़ हो जाए तो ये कब्ज़ की वजह से ही मर जाते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कोई 150 चूज़ा है, ठीक है। 150 चूज़ा आपको 20 रुपये, 25 रुपये या 30 रुपये में ऑलरेडी मिल जाता है, ठीक है। आप ये ख़रीदें। 3 महीने के बाद ये चूज़े तकरीबन 1-1 किलो के हो जाएंगे। अब मार्केट का आपको पता है कि मार्केट में मुर्गी का क्या रेट है, तो 150 चूज़े की आप रकम बना लें 150 किलो के हिसाब से। अगर कम भी हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा 20-30 इसमें से मर जाते हैं तो 120 बचते हैं। 120 किलो यानी 3 मन गोश्त का आप जो है रकम बना लें। इसकी खुराक कोई इतनी ख़ास महंगी नहीं है, खुराक बहुत सस्ती होती है। तो 3 महीने के बाद जब आप इसका रेट बनाएंगे फ़ी किलो के हिसाब से तो आपको लाखों रुपए की मद में जो है इससे आमदनी होगी, जो कि किसी भी छोटे कारोबार में इतना मुनाफा नहीं मिलता। कोई भी गरीब आदमी इसको बआसानी घर बैठे, ठीक है, ये काम कर सकता है। आप इसको पालने के साथ साथ दुनियावी काम और भी बहुत सारे कर सकते हैं। मजदूरी पे चले जाएं, सुबह खुराक डालनी है या शाम को खुराक डालनी है, उसके बाद आप मजदूरी पे चले जाएं या कोई भी काम कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।